तो हमने लास्ट क्लास में बात की थी कि हम रैम को किस तरह से बाहर निकालते हैं और इंस्टॉल करते हैं और उसकी सफाई करते हैं ताकि हमारे डिस्प्ले में कोई प्रॉब्लम ना आए। अब हम बात कर रहे हैं अपने हार्ड डिस्क की। हार्ड डिस्क को निकालना इतना ज़रूरी नहीं है, मतलब मैं तो सलाह दूंगा कि आप ना निकालें। मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि हार्ड डिस्क लगी कहाँ होती है। ये हमारा हार्ड डिस्क वाला सेक्शन था, हमने ये जो इसका कैप है निकाल दिया है। अब ये हमारी हार्ड डिस्क लगी हुई है। अब ये जो हार्ड डिस्क लगी हुई है, ये हार्ड डिस्क डायरेक्ट हार्ड डिस्क में इसकी पिन है। अगर मैं इसको थोड़ा सा हटाऊँ तो यहाँ पर आप देख पाओगे हार्ड डिस्क के अंदर ही इसकी पिन्स लगी हुई हैं। कई बार क्या होता है कि हार्ड डिस्क में वायर निकला होता है और वो वायर इस तरह के स्लॉट में कनेक्ट होता है। तो दो तरह की हार्ड डिस्क होती है, मतलब हार्ड डिस्क कनेक्शंस होते हैं। एक तो वो जो डायरेक्ट हार्ड डिस्क में लगा हुआ है प्लेट, एक वो जो हार्ड डिस्क में वायर के थ्रू इस स्लॉट में कनेक्ट होता है। ठीक है, अब हम इस हार्ड डिस्क को बाहर निकालेंगे, है ना। अगर मैं इस हार्ड डिस्क को हल्का सा ऊपर उठाऊं और बाहर की तरफ खींचूं तो हमारी हार्ड डिस्क जो है वो बाहर निकल जाएगी। अब ये हार्ड डिस्क छोटी होती है, हमारी जो दूसरी हार्ड डिस्क होती है उससे बड़ी होती है। वो जो बड़ी होती है, अगर मैं आपको दिखाऊं, जो हमने पहले हार्ड डिस्क दिखाई थी जो हमारे कंप्यूटर में लगी होती हैं, वो हार्ड डिस्क कुछ ऐसी होती है और हमारे लैपटॉप की हार्ड डिस्क कुछ ऐसी होती है ना। अब ये साइज़ भले ही छोटा बड़ा हो, लेकिन इनकी जो कैपेबिलिटी होती है वो उतनी ही होती है। मतलब अगर मैं जैसे कि इसकी बात करूँ 120 GB की है, और इसकी अगर मैं बात करूँ तो ये आपका 320 GB की है। देखिए छोटे होने के बावजूद भी इसकी कैपेसिटी ज़्यादा है ना। तो साइज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, टेक्नोलॉजी इस तरह की है तो साइज़ छोटा होने के बाद भी इसमें ताकत ज़्यादा है, इसमें कैपेसिटी ज़्यादा है ना। तो आपका ये जो हार्ड डिस्क वाला जो स्लॉट है, अगर इसमें आपको हार्ड डिस्क वापस लगानी है तो कैसे लगाएंगे, वापस वही तरीका है। अब ये जो इसके ऊपर एक प्लेट लगी हुई है जो उसको पूरी तरह से सेट कर देती है। आप जो इसको वापस लगाएंगे सीधा इसी तरह से लगाएंगे, अंदर की तरफ स्टॉप करेंगे और इसको अच्छी तरह दबा देंगे। और हमारी जो हार्ड डिस्क है वो कम्प्लीटली इंस्टॉल हो गई है। अब इसके पेज वगैरह सेट करेंगे और आपकी हार्ड डिस्क सेट हो जाएगी।